ये दोस्तों ये देखें अब ये फॉर्म बनना शुरू हो गए, फूलना शुरू हो गया। जो ही ये हवा के कांटेक्ट में आता है ये फूलना शुरू हो जाता है। ये तो ये अभी फूलेगा तो यहाँ पे फिर मैं उसके बाद सुबह आपको वीडियो बना के दिखाऊंगा कि ये फूल के बिल्कुल ऊपर एक नहीं सा फूलता जाएगा। तो कई लोगों को इसके बारे में पता है, इसका नाम पता नहीं इसको क्या कहते हैं, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। तो ये एक बड़ी ज़बरदस्त फिलर कह सकते हैं आप।